सब्सक्राइब करिए हमारे न्यू यूट्यूब चैनल को, उसके बाद बेल आइकन बटन दबाएं हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज हम हाल फिलहाल में होने वाले सर्दी जुकाम खांसी के ऊपर बात करेंगे। अगर इन सब का नॉलेज लेना है तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। हेलो दोस्तों, जैसे कि ठंडी का मौसम बढ़ रहा है, इस वजह से बहुत लोगों को बुखार जुखाम और खांसी बन रही है। इसके लिए कुछ मेडिसिन हम बता रहे हैं, उसको आप अपने डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। जैसे कि आप टैबलेट बेटनीसॉल ले सकते हैं, साथ में आप टैबलेट जीरोडाल पी ले सकते हैं दर्द के लिए और बुखार के लिए। साथ में एजिथ्रोमाइसिन आप एक एंटीबायोटिक ले सकते हैं। अगर आपको खांसी आ रही है या नाक बह रहा है, तो अगर ज़्यादा खांसी आ रही है, बलगम वाली खांसी है, तो उसमें आप अस्थाकाइन LS सिरप ले सकते हैं। और अगर आपको ड्राई खांसी है तो उसमें आप अस्थाकाइन DX सिरप ले सकते हैं। ऐसा आप 5 से 7 दिन करिए, जिससे कि आपकी सर्दी जुकाम बुखार खांसी आराम मिल सके।